हेलो गाइस, बैक टू बैक न्यू ब्लॉग देख सकते हैं। अभी खोला है हम स्प्लेंडर गाड़ी का इंजन और इंजन की कंडीशन देख सकते हैं। इंजन सीज हो चुका है और हेड है इसका बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। ये गाड़ी 2043 खुल गया है इसका ये पूरा। बाकी भी दिखाते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। बस इंजन बन चुका है, असम्बली वगैरह सब इसमें नई पड़ी है, देख सकते हैं। बेरिंग वगैरह सारे नए पड़े हैं, सामान सब धुला पड़ा है। अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। देख सकते हैं गाड़ी खुली